क्या आपका बच्चा भी रात में सोते वक्त दांत किटकिटाता है और अब आप ये मानते हैं कि ये शायद बच्चे के पेट में कीड़े की होने की वजह से हो रहा है? तो पेरेंट्स, बच्चों का दांत का किटकिटाना का कोई भी संबंध नहीं है बच्चे के पेट में कीड़े होने से। यह एक टोटली मिथ है। बच्चों में दांत किटकिटाने के मुख्य कारण है स्ट्रेस, एंजाइटी एंड फियर। अन्य कारणों में हो सकता है कि बच्चे को नेजोफेरेंजियल ऑब्स्ट्रक्शन हो रहा हो, डेंटल हाइजीन पुअर हो, या फिर जबड़े का जॉइंट जिसको टीएमजी जॉइंट कहते हैं उसका कोई डिसऑर्डर हो। बचाव के लिए बच्चों को प्यार से उनसे बात करें, सोशल इंटरेक्शन बढ़ाएं, रात में मोबाइल बिल्कुल भी ना देखने दें, ओरल हाइजीन के लिए रेगुलर डेंटल चेकअप कराते रहें। आप चाइल्ड साइकोलॉजिस्ट से मिलकर थेरेपी भी ले सकते हैं।